तो स्वागत है दोस्तों, मैं हूं आपके साथ आर के टेक्निकल। इस वीडियो में बताऊंगा दोस्तों आप किस तरीके से विदाउट रूट अपने मोबाइल की जो रैम होती है उसको बढ़ा सकती हैं। जी दोस्तों, विदाउट रूट आप अपने रैम को बढ़ा सकते हैं। अगर आपके पास 2 GB की रैम है उसको 4 GB कर सकते हैं, 4 है उसको 6 कर सकते हैं। जी दोस्तों, आप रैम को बढ़ा सकते हैं। इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिए, ट्रिक को फॉलो कीजिए, आपका सक्सेसफुली ये वर्क करेगा। तो सबसे पहले दोस्तों मैं अपना दिखा देता हूँ। मेरा डिवाइस 4 GB का है। अबाउट फ़ोन में जाके भी आप अपना डिवाइस चेक कर लें। मेरा 4 GB का ये मोबाइल है दोस्तों, Realme C3। सब मोबाइल में ये ट्रिक काम करेगी, ये वर्क करेगा दोस्तों, ये गारंटी मैं आपको दे सकता हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों आपको चले जाना है अपने प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में कर लेता हूँ ओपन करने के बाद दोस्तों सर्च बॉक्स पे यहाँ पर आपको टाइप करना है स्वैप रूट। जी हाँ दोस्तों, आपको स्वैप रूट यहाँ पर सर्च बॉक्स पे टाइप कर लेना है। मैं कर लेता हूँ स्वैप सर्च। ये देखिए फर्स्ट नंबर पे ये ऐप आपको देखने को मिल जाएगा, स्वैप नो रूट। जी हाँ दोस्तों, ये एक जेन्युइन ऐप है। यहाँ पर नीचे आएंगे तो आपको रिव्यूज़ भी देखने को मिल जाएंगे दोस्तों इस एप्लीकेशन के। ये देखिए कुछ जेन्युइन ऐप है, बहुत अच्छा ऐप है दोस्तों। 4.1 की रेटिंग भी मिली है इसको प्ले स्टोर पे और 1 मिलियन से ज़्यादा डाउनलोड्स भी हैं इस ऐप के। तो इस ऐप को कर लेना है दोस्तों इंस्टॉल पे क्लिक। मैं कर लेता हूँ इंस्टॉल पे क्लिक। आप भी अपने डिवाइस में इसको इंस्टॉल कर लीजिए। तो ये होने देते हैं इसको इंस्टॉल। तो ये ट्रिक दोस्तों बहुत ही जेन्युइन ट्रिक है, बहुत ही रियल ट्रिक है दोस्तों, कोई फेक ट्रिक नहीं है। आप भी ट्राई कीजिए, आपके में सक्सेसफुली आपको परफॉर्मेंस इंप्रूव करने में ये मदद करेगा। ये देखिए हमारा सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है हमारे डिवाइस में। अब दोस्तों जो एप्लीकेशन स्वैप रूट आपने डाउनलोड की है उसको कर लेना है आपको ओपन। तो मैं इसको यहाँ पर होम स्क्रीन में ला लेता हूँ और अच्छे से दिखा देता हूँ। ये एप्लीकेशन है, इसको कर लेना है आपको ओपन। ओपन पे आई एग्री मांगेगा, आई एग्री आपको कर लेना है। आई एग्री जैसे ही करेंगे दोस्तों कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलेगा। 512 MB डिफ़ॉल्ट यहाँ पर लिखा हुआ रहेगा दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, 512 मतलब कि 512 MB आपकी इंप्रूव करेगा। फर्स्ट टाइम में आपको क्रिएट ए स्वैप पे क्लिक करेंगे तो 512 MB आपकी जो रैम है वो बढ़ेगी, मतलब आधा GB। जी हाँ दोस्तों, आधा GB रैम आपकी इस फर्स्ट स्वैप में बढ़ जाएगी। ऐड आएगा, ऐड को आपको कट कर देना है। कट करने के बाद यस पे क्लिक करना है। यस पे क्लिक करेंगे, जैसे ही यस पे क्लिक करेंगे आपका स्टोरेज ये लेगा 512 MB, उसको कन्वर्ट करेगा रैम में। जी हाँ दोस्तों, जो स्टोरेज होती है उसको कंज्यूम करेगा, उसको कंज्यूम करके ये रैम में कन्वर्ट करेगा। तो आपका 512 MB रैम इंप्रूव होगी, मतलब आधा GB रैम पे आपकी बढ़ जाएगी। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर स्टोरेज में जाके देख भी सकते हैं, इसका कुल साइड डाटा हो चुका है 518 MB, मतलब कि 518 MB मतलब कि आधा GB के बराबर होता है। तो आधा GB स्टोरेज आपको इस एप्लीकेशन के द्वारा आपके रैम में इंप्रूव मिलेगी। अब दोस्तों इसको और बढ़ाना है आपको, ने बोला, मैंने शुरू में बोला 2 GB आपको बढ़ाना रहता है, तो कैसे करेंगे। यहाँ पर दोस्तों 2 GB के लिए यहाँ पर आपको टाइप करना है 2048। जी हाँ दोस्तों, 2048 MB की फॉर्म में आपको डालना है, जो कि GB में कन्वर्ट करने पे 2 GB होता है। तो 2 GB के लिए 2048 डालेंगे और क्रिएट स्वैप पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पर फिर से ऐड आएगी, ऐड को आपको कर देना है क्लिक करने के बाद ऐड ओपन होने देना है दोस्तों। उसके बाद स्किप यहाँ पर आपको कर देना है। ये देखिए ऐड आई है, इसको मैं कर लेता हूँ कट करने के बाद फिर से यस मांगेगा, यस आपको करना है दोस्तों। यस आप जैसे करेंगे ये देखिए प्रोसेस में चला चुका है। तो ये एक ऐसा प्रोसेस है दोस्तों जो आपकी स्टोरेज को कंज्यूम करता है, उसको कन्वर्ट करने में रैम के लिए। रैम में ये कन्वर्ट होगी आपकी स्टोरेज, तो रैम की परफॉर्मेंस बढ़ेगी, तो बहुत ही ज़्यादा आपको अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी दोस्तों। मैं रिकमेंड करता हूँ आप भी एक बार जरूर ट्राई कीजिए, आपको मोबाइल की स्पीड बहुत ही अच्छी खासी भी देखने को मिल जाएगी इस ट्रिक से। तो इससे दोस्तों आपकी 2048 MB जो स्टोरेज है वो कन्वर्ट होगी रैम में। जी हाँ दोस्तों, 2 GB की रैम के आपके डिवाइस में कन्वर्ट हो चुकी है। इसको मैं आपको दिखा भी देता हूँ। ऐप पे इन्फो पे क्लिक करेंगे, ऐप पे इन्फो पे क्लिक करके मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ स्टोरेज यूसेज पे। तो ये देखिए कुछ इस प्रकार से 2.1 GB। जी हाँ दोस्तों, 2 GB की रैम आपको इस इम्प्रूव देखने को मिल जाएगी दोस्तों। अगर आपको जो आपने 2 GB की रैम बढ़ाई है उसको आपको डिलीट करना है, तो फिर से उस ऐप को ओपन करके डिलीट स्वैप पे क्लिक करेंगे, यस पे क्लिक करेंगे दोस्तों। एक ऐड आएगी दोस्तों आपके सामने, उस ऐड को आपको कर देना है स्किप। मैं आपको दिखा देता हूँ पूरा प्रोसेस। अगर आपको ठीक नहीं लगता तो आप ऐड देंगे, ये कुछ प्रकार से ऐड आएगी, इसको कट कर देना है। मैं कर देता हूँ कट। जैसे आप कट करेंगे तो ये हमारा, ये कट कर देता हूँ, तो यहाँ पर हमारा सक्सेसफुली जो आपने जो 2 GB की रैम बढ़ाई थी कंज्यूम करके स्टोरेज को, वो आपका डिलीट हो जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपने मोबाइल में आसानी से अपने रैम को
बढ़ा सकते हैं। इंटरनल स्टोरेज को दोस्तों रैम में कन्वर्ट करके यूज़ कर सकते हैं। तो कैसा लगा वीडियो नीचे में कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूले, क्योंकि इसी प्रकार के वीडियो मैं लाता रहता हूँ। धन्यवाद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।